إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر محترم حاضرین جمعہ سب سے پہلے اللہ رب العالمین کی تعریف ہو جو ہر قسم کی تعریفات کے لائق ہے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں۔ محترم حضرات، آج جس موضوع پر میں بات کروں گا وہ موضوع ہے موجودہ حالات میں قربانی کے چند اہم مسائل، لیکن اس بات پر کچھ کہنے سے پہلے میں آنے والے جو بہترین 10 ایام ہیں عشر ذوالحجہ ان کے بارے میں آپ کو بتلانا چاہتا ہوں۔ انشاءاللہ کیلنڈر کی حساب سے جمعرات جو آنے والی انشاءاللہ پہلا ذوالحجہ ہوگا اور پھر اس کے بعد 10 ذوالحجہ کو عید کا دن ہوگا۔ یہ پہلے سے لے کر کے جو 10 تک ہیں عشر ذوالحجہ، ان کی بڑی اہمیت ہے، ان کی بڑی اہمیت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح الترغیب و ترہیب کی کہ دنیا کے تمام ایام کے بالمقابل، تمام ایام، یہاں تک کہ تمام ایام میں بولے تو روزہ بھی آ گیا، رمضان بھی آ گیا، دنیا کے تمام ایام کے بالمقابل یہ 10 ایام یعنی عشر ذوالحجہ سب سے زیادہ افضل ہے۔ اب رمضان، کیونکہ رمضان کی آمد ہوتی ہے تو سب چہل پہل سے پتہ چل جاتا ہم کو، اور اس کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے لوگ روزہ بھی رکھتے، عبادتیں بھی کرتے، لیکن یہ خاص ایام جو ہر سال ہمیں ملتے ہیں ان کو ہم چھوڑ دیتے ہیں، یوں ہی جانے دیتے ہیں، غلط بات۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے زیادہ افضل، دنیا کے تمام ایام میں سب سے زیادہ افضل۔ صحابہ کرام نے سوال کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر کوئی شخص 10 ایام آپ کہہ رہے ہیں یہ سب سے زیادہ افضل ہے، لیکن ایک آدمی ایسا ہے جو جہاد میں 10 ایام اپنے لگا رہا ہے، اللہ کے راستے میں فائٹ کر رہا ہے، سچ مچ والا جہاد کر رہا ہے، تو جہاد تو بہت بہترین عمل ہے، تو ایک آدمی 10 دن سے جہاد میں ہے تو وہ زیادہ افضل ہوئے، اس کے وہ 10 دن یا یہ 10 دن؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، یہی زیادہ افضل ہے، اس جہاد والے 10 دن سے بھی زیادہ افضل عشر ذوالحجہ والے 10 دن ہیں۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ ایک آدمی جہاد کرنے کے لیے گیا اور شہید ہو گیا تب اس کا رتبہ زیادہ ہو جائے گا، لیکن اگر شہید نہیں ہوا واپس آ گیا غازی بن کر کے تو یہ عشر ذوالحجہ والے 10 دن ہی زیادہ اہمیت والے ہوں گے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ اسی طریقے سے حدیث اور بھی ملتی ہے صحیح الترغیب و ترہیب کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ خیر کا عمل جو قربانی کے عشرے میں کیا جائے یعنی عشر ذوالحجہ میں، اللہ کے یہاں اس سے زیادہ پاکیزہ اور اس سے زیادہ اجر والا عمل کوئی نہیں، اتنی اہمیت ہے۔ اب ہم کو کرنا کیا چاہیے؟
जब इतना अहम दिन इंशाल्लाह हमको मिलने वाला है तो हमको करना क्या चाहिए। देखो पहला काम हमको ये करना है कि जुल्हिज्जा का चांद जैसे हम देखेंगे, अब कैलेंडर के हिसाब से मैं कह रहा हूँ कि जुमेरात को फज जुल्हिज्जा है तो उसका मतलब ये होगा कि चार शंबे की शाम में इंशाल्लाह चांद नज़र आ जाएगा अगर जुमेरात से शुरू है जुल्हिज्जा। तो चांद देखने से लेकर के कुर्बानी करने तक जो शख्स कुर्बानी का इरादा रखता है वो अपने बाल नाखून वगैरह ना निकाले, सिर्फ ना निकाले नहीं निकाल सकता। शेख इब्ने बाज़ रहमतुल्लाह अलैह का फतवा है, गुनाह है, नहीं निकाल सकता, उसको बिल्कुल नहीं निकालना चाहिए। जो शख्स कुर्बानी का इरादा रखता है वो पहली जुल्हिज्जा से लेकर के अपनी कुर्बानी करने तक बाल नाखून नहीं निकाल सकता है, उसको नहीं निकालना चाहिए। अच्छा, जो आदमी इस्तेताअत नहीं रखता, उसके पास ताकत नहीं है, कुर्बानी करने का इरादा नहीं रखता, वो भी ना निकाले तो अच्छा है, उसके लिए बेहतर है वो भी बाल नाखून ना निकाले, हदीस पर अमल करे। क्योंकि देखो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मिलती है अबू दाऊद की, एक आदमी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास सिर्फ दूध देने वाली एक बकरी है, अगर मैं ज़बह कर दिया तो बच्चे भूखों रहेंगे, वही एक बकरी है, अगर आप कहते हैं तो मैं ज़बह कर देता हूँ। देखो कुर्बानी का शौक, अगर आप कहें तो मैं परवाह नहीं करूँगा, खाना बच्चों को मिलेगा नहीं मिलेगा वो बात की बात है, मैं इसको ज़बह कर दूँगा फिलोकल, अगर आप कहें तो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, नहीं रहने दो, तुम मत ज़बह करो कुर्बानी इसकी मत दो, बल्कि तुम क्या करो, तुम जो अमल किए ना अशरे ज़ुलहिज्जा में बाल नाखून वगैरह नहीं काटे, अब जा करके तुम कटवाओ बाल नाखून वगैरह सब निकालो, इंशाल्लाह तुमको कुर्बानी का सवाब मिल जाएगा, तुमको कुर्बानी का सवाब मिल जाएगा। तो जो आदमी कुर्बानी का नहीं भी इरादा रखता है उसको भी चाहिए कि वो बाल नाखून वगैरह ना निकाले। ये तो हो गया एक अमल। दूसरा अमल क्या है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जुलहिज्जा से लेकर 9 तक रोजा रखते थे, 9 तक रोजा रखते थे, यानी एक जुलहिज्जा को भी रोजा रखते थे और इसी रोजा लगातार 9 तक भी रोजा रखे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसमें एक रोजा अरफा का भी है, अरफा का रोजा, अरफे की रोजे की फजीलत इतनी ज्यादा है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे अल्लाह से उम्मीद है कि वो पिछले एक साल गुजरे हुए एक साल और आने वाले एक साल के गुनाहों का कफारा बन जाएगा। सोचिए कितना अजीम अमल अरफे के रोजे के ताल्लुक से। इसी तरीके से तीसरा अमल जुनैयाम में करना, खास तौर से कि तकबीरात का अहतमाम करना है। चांद देखने से लेकर के 13 जुल्हिज्जा की नमाज असर तक तकबीरात बुलंद करते रहना, वही तकबीरात इदैन जो हम लोग कहते हैं, तकबीरात बुलंद करते रहना। सिर्फ फर्ज नमाज के बाद ही नहीं, हमको सिर्फ फर्ज नमाज के बाद ही याद आता, बल्कि सहाबे किराम का मामूल तो यह था। अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु बाजार में निकल जाते और जोर जोर से तकबीर कहते, फिर पूरे लोग जोर जोर से तकबीर कहते, यहां तक की आवाज गूंजने लगती थी। ये सहाबे किराम का मामूल था, अशरे ज़ुलहिज्जा में तकबीरात इतना ज्यादा कहते थे और हम लोगों को सिर्फ नमाज के वक्त ही याद आता, तकबीरात भी बुलंद करते रहना। मुख्तसर मैंने अशरे ज़ुलहिज्जा की अहमियत आप लोगों के सामने रखी। अब आता हूं मैं मसाइल के ऊपर, वक्त मुख्तसर है। देखिए मौजूदा हालात में कुछ मसाइल ऐसे हैं, कुछ सवाल ऐसे हैं जो आजकल व्हाट्सएप पर और इसी तरीके से दीगर जगहों पर गश्त कर रहे हैं, घूम रहे हैं। दुनिया के अंदर हर किस्म के ख्याल के लोग रहते हैं, बाज मुस्लिम होते हुए भी ये ख्याल रखते हैं, ये सोच रखते हैं कि क्या कुर्बानी करना जरूरी है, क्या मतलब कुर्बानी नहीं किया तो भी चलेगा, क्या कुर्बानी करना जरूरी है। कुर्बानी तो एक इस्लामी समझ लीजिए कि प्रथा है, इस्लामी एक रिवाज है जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम से लेकर चला आ रहा है, हम कर रहे हैं, नहीं भी करें तो कोई बात नहीं है। उनके दिलो दिमाग के अंदर यह है कि कुर्बानी करना बोले तो गोश्त खाने के वास्ते, कबाबा खाने के वास्ते कुर्बानी कर लिए, नहीं मेरे भाई ये बात गलत है। कुर्बानी गर्चे सुन्नते मौकदा है, सुन्नते मौकदा का मतलब होता है कि जिसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार किया है, जिसको तर्क नहीं किया है, गर्चे सुन्नते मौकदा है लेकिन एक रिवाज नहीं है कुर्बानी, बल्कि कुर्बानी असीम इबादत है, असीम इबादत है।
जिस तरीके से रोजा रखना इबादत है, नमाज पढ़ना इबादत है, जकात निकालना इबादत है, ऐसे ही कुर्बानी करना भी एक इबादत है। और कुरान मजीद के अंदर रब्बी जुलजलाल ने यही तो हुक्म दिया, फसल्ली लिरब्बिका वनहर, ए नबी अल्लाह के लिए नमाज पढ़िए और कुर्बानी कीजिए, एक इबादत है। हर मुसलमान जो ताकत रखता है, ताकत रखने का मतलब ये नहीं है, बस लोग समझ लेते कि जो ज़कात देने के लायक है ना, यानी जो ज़कात निकालता हो, जिसके पास इतना माल हो कि वो ज़कात निकालता हो हर साल, वही सिर्फ कुर्बानी करेगा, और जो ज़कात नहीं निकालता हो, उतना माल ना हो तो कुर्बानी नहीं करे। नहीं, जिसके पास कुर्बानी का एक जानवर खरीदने की ताकत है उसको कुर्बानी करनी चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, उन लोगों को याद रखनी चाहिए जो कुर्बानी ना करने के बहाने ढूंढते रहते हैं। आप सल्लम ने फरमाया, जो ताकत रखने के बावजूद कुर्बानी नहीं करता वो हमारी ईदगाह में ना आए, हमारी ईदगाह में वो आने का हकदार नहीं है जो ताकत भी रखे और कुर्बानी ना करे। अल्लाह के नबी सल्लम ने एक हदीस के अंदर यह भी कहा, या योन्नास, ए लोगो, इन्ना अला कुल्ली अहली बैतिन फी कुल्ली आमिन उसिया, ऐ लोगो सुन लो, हर घर वालों पर हर साल एक कुर्बानी जरूरी है। यह आप सल्लम ने कहा। मुख्तसरन बात में यह समझाना चाहता हूं, कहना यह चाहता हूं कि कुर्बानी एक रिवाज नहीं बल्कि अजीम इबादत है। कुर्बानी सिर्फ जकात देने वाले पर फर्ज नहीं है, या जकात देने वाला सिर्फ इसको अदा ना करे, इस गर्चे सुन्नत मौकदा है, लेकिन जो भी एक जानवर खरीदने की ताकत रखता हो उसको कुर्बानी करनी चाहिए। बल्कि शेख सालेह अल उसैमीन, ये जो इतने बड़े बड़े मुफ्ती हैं, इन्होंने जो है फतवा दिया है कि कोई शख्स अगर पैसे नहीं है कर्जा ले करके वो कुर्बानी करे, अगर उसको ये उम्मीद है कि मैं कर्जा बाद में दे सकता हूं तो वो कर्ज ले करके कुर्बानी करे। सोचिए कुर्बानी कितनी अहमियत है, और हम ना करने के बहाने ढूंढते। इसी तरीके से मुख्तसरन दूसरा सवाल जो आजकल बहुत ज्यादा हो रहा है कि इस साल कुर्बानी ना करके, क्योंकि लोग बड़े परेशान हैं, कारोबार ठप है, खासतौर से एक मिडिल तबका, गरीब तबका काफी परेशान है, तो कुर्बानी ना करके वो पैसे हम गरीब गुरबा में तकसीम कर दें तो सवाब मिल जाएगा, बड़ी अच्छी बात है, कुर्बानी तो हर साल हम करते हैं। देखिए कुर्बानी एक अलग चीज है, गरीब की मदद करना एक अलग चीज है। गरीब की मदद करना भी सवाब है और कुर्बानी अजीम इबादत है, वो भी सवाब है। गरीब की मदद आप साल भर कर सकते हैं कभी भी, और कुर्बानी मखसूस सिर्फ टाइम है, मखसूस अय्याम है, आप साल भर नहीं कर सकते, है ना, सिर्फ चार दिन मिलते, एक 10 ज़ुलहिज्जा, फिर 11, 12, 13, यही कुर्बानी का वक्त है। और गरीब की मदद आप साल भर कर सकते हैं। और फिर ये भी तो सोचिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में क्या गुर्बत नहीं थी। असहाब सुफा जो आप सल्लम के शागिर्द थे, तालीम हासिल करते थे, उनके जिस्मों पर अच्छे लिबास नहीं होते थे, अपने जिस्म को छुपाने के लिए बेहतरीन लिबास नहीं होते थे, अच्छे लिबास पूरा लिबास नहीं होता था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 साल मदीना के अंदर रहे, हर साल कुर्बानी की, कभी ये नहीं किया कि चलो इस साल कुर्बानी नहीं करके उनका पैसों का इनका कपड़ा कम से कम सिला देते हैं, बड़े गरीब हैं, हर साल कुर्बानी करते रहे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो वहां पर भी तो गुर्बत थी मगर कुर्बानी करते रहे। इसी तरीके से आप ये भी जान लीजिए कि हाँ, अगर कोई ऐसा इलाका है इस माहौल में, मौजूदा सूरत हाल की मैं बात कर रहा हूँ, कुर्बानी नहीं कर सकते, मार्केट नहीं लगाने दे रहे हैं, अल्लाह ना करे कहीं ऐसा हो, गवर्नमेंट की तरफ से है भाई इस साल सूरत हाल को देखते हुए कुर्बानी नहीं करें, मार्केट नहीं लगाई जाएगी, लोग बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ होगा, बीमारी के फैलने का खदशा है, तो ऐसी सूरत में क्या कर सकते हैं कि या एक ऑप्शन है आप वो पैसे अपने किसी अजीज अकारी के पास भेज दें, भाई यहाँ पर मैं नहीं कर सकता, आपके पास करने की सहूलत है, आप मेरे नाम से जानवर खरीद करके वहां कुर्बान कर दो, कुर्बानी आपकी हो जाएगी। अगर ऐसी कोई सूरत हाल नहीं बनती तो कुर्बानी ऑटोमेटिक साकित हो जाती है आपके ऊपर से, फिर कुर्बानी नहीं करना। यह सोचना कि नहीं ये पैसे मैं गरीब को दे दूंगा तो कुर्बानी मेरी हो जाएगी, ये गलत चीज है। कुर्बानी अलग चीज है, गरीब की मदद करना
अलग चीज है। और एक यहां पर मशवरा मैं दूंगा कि बेशक अगर मदद करनी है गरीब लोगों की, तो भाई हर साल कितने लोग ऐसे हैं जो मय्यित की तरफ से कुर्बानी करते हैं, जबकि मय्यित की तरफ से खुसूसी कुर्बानी करने की कोई दलील नहीं मिलती, फिर भी लोग करते हैं कि हाँ भाई सदके का सवाब तो मिलेगा, तो आप कुर्बानी नहीं करके पैसा दे दो, सदके का सवाब मिल जाएगा, पैसा उसको दे दो। दो दो तीन दिन चार करते थे जो लोग कुर्बानी, इस साल एक करो, बाकी पैसे गरीबों को दे दो, बांट दो। ये है तरीके कर, ऐसा आप कर सकते हैं। इसी तरीके से ये तो बात हो गई कि लोग जो कहते हैं भाई कुर्बानी नहीं करके गरीबों को पैसा दे दो, ये तो जवाब हो गया उसका। एक आखिरी चीज, वक्त मुख्तसर, बहुत सारे लोग कोरोना है ना, इस साल कुर्बानी नहीं ही करेंगे, सीधे सीधे गरीब की मदद दो बात की बात, कुर्बानी ही नहीं करेंगे, क्योंकि कोरोना की वजह से न जाने मार्केट में कैसे कैसे लोग आएंगे, किससे हम जानवर खरीदेंगे, वो कैसा होगा, उसको बीमारी होगी नहीं होगी, जानवर सही होगा नहीं होगा, उसको बीमारी होगी नहीं होगी, इसलिए इन तमाम चीज़ों से बचने का एक रास्ता कुर्बानी इस साल नहीं। दरअसल ये शैतान जो होता है ना, वो नहीं करने के जो है चीज़ें डालता रहता है ना, रोड़े अटकाता रहता है। अब मैं आपसे सवाल करूं कि कोरोना जो है कब से शुरू है, लॉकडाउन कब से हुआ, हम लोगों ने गोश्त खाना बंद किया गया, मार्केट से गोश्त ला करके हम लोग खाते रहे ना, फिर नहीं देखे कि वो जवा करने वाला कैसा था, वो जानवर कैसा था, दबा करके माशाल्लाह बिरयानी तहरी तला हुआ सब खाते पीते रहे। अब जब कुर्बानी की बात आई तो बड़ा एहतियात हो रहा है कि ना जाने कौन बेचने वाला है, फिर जानवर कैसा होगा, ये कैसा होगा, और अभी तक जब खाते पीते रहे तो कोई फर्क नहीं, चार दिनों के वास्ते बड़ा फर्क आ गया। तो इसलिए ये बहानेबाजी छोड़ो, लागर बीमार जानवर अगर है तो वैसे भी उसकी कुर्बानी नहीं देना है, कुर्बानी का जानवर को सेहतमंद होना चाहिए ना, अगर बीमार है तो उसकी आप कुर्बानी वैसे भी नहीं दे सकते हो। मेरे कहने का मतलब ये नहीं कि आप इन अय्याम में एहतियात मत करो, कुर्बानी करो मगर एहतियात का दामन मत छोड़ो। आप लोग क्या करो कि जानवर खरीदते वक्त भी एहतियात करो, मुमकिन हो तो ऐसे शख्स से खरीदो जिसको आप जानते हो, है ना, जानवर सेहतमंद हो, ठीक हो। और इसी तरीके से अगर इस सिलसिले में, खरीदो फरोख्त के सिलसिले में हुकूमत से कोई रहनुमाई मिलती हो तो बड़ी अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, उसका पासो लिहाज रखो, सफाई सुथराई का खास तौर से लिहाज रखो। ये मत सोचो कि भाई मुझे क्या है, मैं रोड पर फेंक दूंगा, वो तो हुकूमत की जिम्मेदारी है रोड पर साफ सफाई करना, गलियों में मोहल्लों में जब बीमारियां बढ़ेंगी और इसी तरीके से बदबू फैलेगा, हमारे बच्चे बीमार होंगे। हुकूमत की भी जिम्मेदारियां होती हैं और शहरियों की भी जिम्मेदारियां होती हैं, दोनों लोगों की जिम्मेदारियां होती हैं, तो इन बातों का खास तौर से जो है ख्याल रखो। बहरहाल वक्त खत्म हो चुका है, अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को इन तमाम बातों का समझने वाला बनाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें ये बेहतरीन अय्याम इनायत फरमाए और इनसे भरपूर फ़ायदा उठाने वाला बनाए। बारी ताला हमारी कुर्बानी बेहतरीन हो, बारी ताला इसमें कोई रुकावट ना आए और हमारा जानवर जो हमें मिले बेहतरीन जानवर मिले, सेहतमंद मिले, हम हर बीमारी से हर मुसीबत से महफूज रहें, हमारे घर वाले महफूज रहें, हमारी कौम हमारा मुल्क महफूज रहे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम में से जो बीमार हैं परेशान हाल हैं उनकी बीमारियों को परेशानियों को दूर फरमा दे। बारी ताला हम में से जो मुसीबत ज़दा हैं उनकी मुसीबतों को दूर फरमा दे। कारोबार से जो जुड़े हुए हैं उनके कारोबार में अल्लाह ताला बरकत इनायत फरमा दे। बारी ताला जो चीज़ें हम मांगते हैं वो भी दे दे, जो चीज़ें नहीं मांग पाते हैं भूल जाते हैं अल्लाह ताला वो भी इनायत फरमा दे। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह।